भी नहीं बचिया, सादा कुछ भी नहीं बचिया। सारी तबाह बर्बादी हो गई है। ये बच्चा लो रहा है, सारी इमदाद ली हुकूमत कुछ भी नहीं कर रही, दे रही है तो फिर मिल नहीं रहा। 10 दिनों तो बच्चे भूखे बैठे ने, कोई काम नहीं कर रहा, कोई से कोई कुछ नहीं मिल रहा। सारा दिन औरतें बच्चे दलीलो ख्वार हो रहे हैं, किसी को कुछ नहीं मिल रहा। ये सारी एफिशिएंसी भी काम नहीं, सब कुछ कर रहे हैं, इतने कुछ भी नहीं किसी को मिल रहा। तुम आए हो तो ताड़ी आवाज अगे तक पहुँचा दो, शायद खुदा साड़ी मदद करे। इन्हों को मदद की साडू कोई उम्मीद नहीं। ये तो हुकूमत वालों कोई बंदा भी नहीं आया, कुछ भी नहीं मिला। मंदिर देखो 5 तारीख को ऐसी चला बात 25-27 दिन हो गए। देखो दवाई का मंदिर देखो, देखो कारोबार खत्म हो गया। इस बच्चे की शफकत है, ये बच्चा आया साड़ी पूछा साढ़े को कि तुहानू कोई चीज़ जरूरत है, ये बच्चे का एहसान है। बड़े बड़े लोग कुछ भी नहीं करते, छोटा बच्चा कितना बहुत कर गया है। ठीक है बेटा, इंशाअल्लाह अल्लाह आपको उम्र दराज करे, अल्लाह आपको तालीम में तरक्की दे, अल्लाह हमारी भी मदद करे, आपकी भी मदद करे।
सामान लेके आए हो हमारे लिए? हाँ जी। अच्छा, आपको आपके बड़ों ने भेजा है? नहीं। आप खुद ही आए हैं? हाँ जी। ये कैसे बंदोबस्त किया आपने सारा हमारे लिए सामान का? मैंने शूटिंग की थी तो उसके पैसे आए थे। अच्छा अच्छा अच्छा। उससे आपने ये खर्चा किया? कितने एक का खर्चा हो गया? मैंने 4 ट्रक लाए। ठीक ठीक। इसी तरह लोगों में तकसीम करेंगे आप? अच्छा।